दूसरों की मदद करना एक अच्छी बात है क्योंकि उससे एक तो आपका भी फ़ायदा होता है, दूसरों का भी फ़ायदा हो जाता है। हमारी एक फ्रेंड थी, बहुत क्लोज़ हैं, बड़ी अच्छी हैं वो और बड़ा ज़बरदस्त काम करती थी, लेकिन राइट नाउ वो अपना बिज़नेस क्विट कर रही थी। आई डोंट नो, कुछ सर्कमस्टांसेस उनके ऐसे थे, कुछ उनके आई थिंक किड छोटे थे, जिसकी वजह से वो कंटिन्यू नहीं कर पा रही थी। काफ़ी ज़्यादा बकअप के बाद और समझाने के बाद, लेकिन शी वाज़ स्टिल कि उनको मतलब एक स्टेबिलिटी चाहिए माइंड की इस काम को लेके। तो उनका मटेरियल जो था वो अपना कर रही थी सेल आउट, तो मैंने उनसे कुछ चीज़ें ले ली जो मेरे इंटरेस्ट की थी। जैसे मुझे फ़िरोज़ा स्टोन्स बहुत ज़्यादा पसंद हैं अपने वायर वर्क के लिए और मेरे पास हमेशा ही डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में होते हैं ये। तो यहाँ भी उनके पास ड्रॉप में कुछ और कुछ राउंड में और कुछ स्मॉल स्केयर में कुछ इस तरह पड़े हुए थे, तो वो मैंने उनसे परचेज़ कर लिए। उसके अलावा फिर फ़िरोज़ा स्टोन के अलावा जो उनके पास बीड्स थे वो भी कुछ थंबल्ड स्टोन थे, कुछ एस्थेटिक बीड्स थे, कुछ फ्लैट थे और उन्होंने सारे जो है सेमी प्रेशियस स्टोन्स थे कुछ, तो वो भी मैंने उनसे परचेज़ कर लिए थे। ये कोई बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं थी, ठीक है, लेकिन इतने भी सस्ते भी नहीं थे और ना ही बहुत कॉस्टली थे, लेकिन मुझे इनकी इतनी ज़रूरत भी नहीं थी। मैं जस्ट बिकॉज़ ऑफ़ कि वो मेरी एक बड़ी अच्छी फ्रेंड है और बजाय इससे कि मैं चीज़ें कहीं और से खरीदूँ जाके बाद में, तो ठीक है जो चीज़ें बाद में थोड़ा खरीदनी है चलो थोड़ा अभी खरीद लेते हैं और अपने किसी किसी अपने बंदे से खरीद लेते हैं जो कि फ़िलहाल जो है वो ये चीज़ें करना चाह रहा है। तो मुझे बहुत पसंद आया।